कैसे हैं आप सब। आज मैं आप सबके सामने डिनर सेट की अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ जो मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा है। चलिए फिर शुरू करते हैं। टोटल 35 पीस है। इसका ब्रांड लारा ओपल ग्लास बाय बरोसिल। ये लाइट वेट है, बहुत ही हल्का है, टफन ग्लास है, मजबूत है, माइक्रोवेव सेफ है और चीप रेजिस्टेंट, यानी इसके किनारे जल्दी से टूटेंगे नहीं, किनारे मजबूत हैं। ओके, चलिए फिर इसे खोल लेते हैं, इसे ओपन कर लेते हैं। ये इसके वेजिटेबल बाउल हैं, स्मॉल बाउल 6। इसको बहुत अच्छी तरीके से पैक किया गया है। पैकेजिंग बहुत अच्छी की गई है, बिल्कुल टाइट है। सभी के साथ इस तरह का पेपर है, स्मूथ पेपर ताकि आपस में टकराए नहीं। ये देखिए, इसका साइज भी ठीक है। चलिए बाकी से दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए, इस पर डिज़ाइन अंदर साइड से नहीं है, बाहर साइड से है। लाइट कलर की, लाइट ब्लू कलर है इसका। और बहुत ही लाइट वेट है इसका। चलिए हम दूसरा देखते हैं। ये इसके 6 बाउल और हैं जो थोड़े बड़े हैं। इतनी ज़बरदस्त पैकिंग है इसकी। ये देखिए, ये उससे थोड़े बड़े साइज के बाउल हैं। टोटल 6 हैं। ये भी टोटल 6 हैं। इसमें भी वैसे ही इन सब में साइड में डिज़ाइन बनी हुई है, नीचे फ्रंट में नहीं है। अच्छी है, अगर हम कोई चीज़ इसके अंदर रखते हैं तो अंदर की डिज़ाइन तो नहीं दिखती, लेकिन बाहर से फिर अच्छी लगेगी, अच्छे से बाहर से दिखती है। ये मुझे तो बहुत अच्छी लगी। इसका साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है। ये इससे थोड़ी सी नेक्स्ट देखते हैं। स्पून है, ये सूप स्पून है। इसकी भी क्वालिटी अच्छी है। ये भी अच्छी है, इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। ये भी टोटल 6 है। नेक्स्ट है ये 2 बाउल। ये है सर्विंग बाउल। इससे आप कुछ भी वेजिटेबल्स, दाल वगैरह कुछ भी डाल के सर्व कर सकते हैं। और इसकी पैकेजिंग की तो मैं पूरे फुल मार्क्स दूंगी, इतनी अच्छी सी पैकेजिंग है इसकी। ये इसका साइज़ भी बहुत अच्छा है, ना बहुत छोटा है ना ही बहुत बड़ा है, बिल्कुल परफेक्ट साइज। नेक्स्ट देखते हैं।
ये भी एक सर्विंग बाउल है, ये मल्टीपर्पज़ है। मुझे लगता है ये स्वीट वगैरह सर्व करने के लिए अच्छा रहेगा। इसमें आप कोई भी स्वीट डाल के सर्व कर सकते हैं, आप किसी भी यूज़ में ले सकते हैं। ये मल्टीपर्पज़ है, ये भी अच्छा है। इसमें सिर्फ इस वाले में इसमें अंदर से डिज़ाइन दी हुई है, बाकी सब में सब पीछे से इस तरह की डिज़ाइन दी हुई है, लेकिन सिर्फ इसमें अंदर से डिज़ाइन। तो देखिए इन सब में पीछे से डिज़ाइन दी हुई है, अंदर से नहीं है। इसमें अंदर से डिज़ाइन दी हुई है, पीछे से नहीं है। अभी है इसमें ये 6 क्वार्टर प्लेट है। सभी में इस तरह की सेफ्टी के लिए ये पेपर, स्मूथ पेपर लगाया हुआ है, ताकि ये इस आपस में टकराए नहीं। कलर भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत डार्क भी नहीं है, बहुत लाइट भी नहीं है, बहुत ही ब्लू सा है। इसमें 3 कलर अवेलेबल है। इसमें एक ग्रीन कलर है, एक रेड कलर है और एक ये ब्लू कलर है। इसमें कि मैंने ब्लू कलर का लिया है, बाकी कलर आप देख सकते हैं अमेज़न पे। चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं। इसमें ये 2 लीड दी हुई है। देखिए इसमें 2 लीड दी हुई है। इसमें आप इसको ढकने के लिए है, इसमें फिट नहीं बैठेगी, लेकिन आप इसे ढक सकते हैं। चाहे तो आप इसमें भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये लूज़ है, फिट नहीं बैठ रही है। सिर्फ खाने को सेफ्टी के लिए कि इसमें कुछ पड़ ना जाए, इसके लिए। लास्ट है ये हमारा प्लेट, फुल प्लेट। ये देखिए इसकी फुल प्लेट है ये भी टोटल 6 है। मैं जोर से नहीं खींच रही हूँ ताकि ये स्लिप ना हो जाए।
थोड़ी छोटी है बट ठीक है। तो ये था हमारा डिनर सेट। आपको कैसा लगा? तो कैसी लगी आप सबको मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।